अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक नई वीडियो के साथ, जिसमें आज हम 3 लेटर्स की साउंड देखेंगे। ए, ई, आई, इनका कंपैरिजन करेंगे और इनकी अपनी हैसियत क्या है, अपनी साउंड कैसी है, ये देखेंगे। सबसे पहले हमने ए साउंड को देखा सुना था और उसे ही हम आज लेते हैं यादा के तौर पर और उससे आगे बात चलाते हैं। मैंने इन तीनों साउंड्स को इन फ्लावर से रिजेम्बलेंस दी है और उनकी प्लेसिंग देखी है। सबसे पहले हम ए की साउंड जो हम पहले पढ़ चुके, प ए न पैन, इसमें साउंड है ए, नमाया है ए, और नमाया है, इसका फूल भी नमाया है और टहनी के ऊपर है, क्योंकि ये आपसे अपने से पहले हर्फ को ज़बर देता है। जैसे उर्दू में देखें तो आता है पैन, पैन। अब ये पढ़ते हैं हम, प एन पैन, म एन मैन, ट एप टैप। यहाँ हमने देखा सैट बैट, ए की साउंड है ए, नमाया और वाजे, और इस तरह से कि ये उस अपने से पहले हर्फ को ज़बर देता है, जैसे उर्दू में हम देखते हैं। और अगर हम ये सुन रहे हैं और इधर देख रहे हैं तो हमें नज़र आएगा कि इसका फूल नमाया भी है, रंग भी शौक है, टहनी के ऊपर है, और ये उसी अंदाज से इसकी साउंड भी आती है। एज़ कम्पेयर टू ए साउंड हम आते हैं ई की तरफ, तो यहाँ साउंड इससे मिलती जुलती है जैसे इसका फूल मिलता जुलता है, लेकिन इसका रंग हल्का है, इसका साइज छोटा है। यही इसकी साउंड में है। ये है प एन पैन और ये है प एन पेन। यहाँ पैन, यहाँ पेन। उर्दू में ये फ़र्क देखें तो मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पैन और पेन इसी तरह लिखा जाता है, एक ही तरह से। लेकिन यहाँ इंग्लिश में ई की साउंड ए, यहाँ ए, और यही फ़र्क आज अगर हम अपनी इस वीडियो में समझा चुके, समझ चुके, तो ये समझे कि आज की वीडियो का फ़ायदा हमें मिल गया। प ए न पेन, म ए न मैन, प ए ट पेट, स ए ट सेट, ब ए ट बेट, और यहाँ क्या था, ब ए ट बैट, ब ए ट बैट, स एट सेट। ये दोनों चीज़ें हमने देखी, कंपेयर भी किया। अब देखना है कि आई की साउंड कैसे है, और आइए अब हम इसके फूल को देखते हैं। इसका रंग और है और ये टहनी से नीचे है। ये क्यों है? इसलिए है कि इसकी साउंड है ई, ये है ए, ई ए ई, यहाँ से शुरू करें ए ई। अब ई की साउंड में हम देखते हैं कि इससे जो पहले हर्फ है प ई न पेन, और ये जो अपने हर्फ से पहले को जेर, उर्दू वाली जेर देता है, इसीलिए इसे इसका टहनी से नीचे होना और इसका रंग भी अलहदा होना ये आई को और नुमाया करता है ना। आपको भी अच्छा लगा है ना, यही ख़ास बात है। और इसे हम पढ़ते हैं प ई न पेन, म ई न मेन, प ई ट पेट, स ई ट सेट, ब ई ट बेट। और ये चीज़ें आज हमने ओवरऑल देखते हैं, दोहराते हैं। प एन पैन, ये
पेन, ये बारीक फर्क है। यहाँ प ए, यहाँ प ए, यहाँ प ई। जब ये फर्क आ जाए ए ई, तो ये क्लियर हो गया। ए ई आई की साउंड ए ई ए। यहाँ ट ए प टैप, प ए ट पेट, प ई टी पिट। और ये फ़र्क जो है ये आज की वीडियो का सबक था और हमने उम्मीद है कि बड़े दिलचस्प अंदाज में ये सीखा होगा, है ना। अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।